खांसी होने पर चाय बनाते समय पानी में तुलसी के पत्ते, दालचीनी, अदरक या काली मिर्च डालकर देर तक उबालकर पीने से आपको खांसी से आराम मिलेगा। मुलैठी का 3 ग्राम चूर्ण मधु मिलाकर चाटकर सेवन करने से आपको आराम मिलेगा। प्यास लगने पर हल्के गर्म पानी का सेवन करें जिससे आपको जल्दी फायदा मिलेगा। 2 ग्राम हल्दी के चूर्ण में थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर हल्के गर्म जल के साथ सेवन करें। तुलसी के पत्तों के 3 ग्राम रुपए में मधु मिलाकर चाटकर खाएं।